डोई एक जापान की एग्रीकल्चर जोग्राफर है, उनके द्वारा नया कंसेप्ट उसी के अंदर कुछ चेंज करके जो मिनिमम डेविएशन था उसके ऊपर बात की गई, लेकिन आगे चलकर जो डोई का कंसेप्ट था वो भी कामयाब नहीं हो पाया। उसके बाद मोहम्मद रफतुल्लाह आते हैं 1965 में, 1965 में जो एक नया कंसेप्ट, जो क्रॉप कॉम्बिनेशन का एक नया कंसेप्ट लेकर आते हैं और बताते हैं कि कैसे किसी भी एरिया में जो क्रॉप कॉम्बिनेशन है वो कैसे यूजफुल हो सकता है। धन्यवाद दोस्तों।